हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। ये गाड़ी है मेरे पास किया सोनेट। तो इस गाड़ी में कस्टमर का कंसर्न है, स्टीयरिंग में एक नॉइस कर रहा है। तो हम लोग निकले टेस्ट ड्राइव पे। और देखिए, आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा स्टीयरिंग का नॉइस। तो ये स्टीयरिंग कॉलम का नॉइस है ये। अगर वार्म शाफ्ट ख़राब हो जाता है तो आपका ऐसा स्टीयरिंग में नॉइस करेगा। तो ये गाड़ी पहले भी मेरे पास आया था 10-15 दिन पहले। तो ये साउंड जो अभी कर रहा है साउंड, ये थोड़ा कम था। तो अभी ये थोड़ा ज़्यादा हो गया साउंड। तो इसका वार्म शाफ्ट हम लोगों ने पहले डायग्नोसिस कर लिया था हम लोगों ने। तो इसका वार्म शाफ्ट ख़राब है। तो अभी आप लोगों को दिखाने के लिए मैं ये टेस्ट ड्राइव कर रहा हूँ गाड़ी का। वार्म शाफ्ट ख़राब होने पर कैसे नॉइज़ करता है। देखिए, ये वार्म शाफ्ट का नॉइज़ है। अगर आप लोगों का एक और साउंड करता है स्टीयरिंग मोटर मोटर ख़राब होने पर। अगर आप स्टार्ट देने के बाद गाड़ी को एक जगह पे प्लेन सरफेस पे रखकर दोनों तरफ अगर आप लोग स्टीयरिंग को दोनों तरफ अगर टर्न करेंगे तो एक मोटर का एक साउंड आएगा। अगर ऐसा साउंड आता है तो आप लोगों को मोटर चेंज करना पड़ता है। ये कंडीशन है। तो देखिए, ये मेरा इस गाड़ी का ये साउंड है। देखिए कैसे कर रहा है साउंड। तो हम लोग इसका वार्म शाफ्ट चेंज करने वाले थे इसका। तो इसका वार्म शाफ्ट चेंज नहीं होगा अभी। तो इसका पूरा असेंबली कॉलम शाफ्ट चेंज होगा। तो कैसे चेंज करते हैं पूरा असेंबली कॉलम शाफ्ट को, इसका प्रोसीजर क्या रहता है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। और ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए जो चेंज करने का प्रोसेस रहता है ये मैं थोड़ा स्पीड में कर दूंगा। तो फिर भी आप लोगों को क्लियर दिखाई देगा कैसे चेंज होता है। तो चलते पहले खोलते हैं सामान को और उसके बाद रिप्लेसमेंट कैसे होता है देखिए, स्टीयरिंग कॉलम खोलने से पहले आपका बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल को रिमूव कर देना है। और उसके बाद जो ड्राइवर साइड का एयरबैग रहता है, देखिए ये जो खोल रहा है बोल्ट, इसी तरह दोनों तरफ दो बोल्ट रहता है एयरबैग का। ये दोनों बोल्ट खोलने के बाद आपका एयरबैग निकल जाएगा। और एयरबैग निकलने के बाद इसका नीचे एक एयरबैग का वायर रहता है, इसको भी निकलना है। क्योंकि हम लोग एयरबैग को निकल रहे हैं। क्योंकि इसका जो वायर रहता है, जो यहाँ पे एक लॉक रहता है, इस लॉक को ऊपर में खींचना पड़ता है। उसके बाद ये इजीली खोल जाता है। तो खोल दिया, इसको रखते साइड में। अभी स्टीयरिंग को खोलते हैं। देखिए, स्टीयरिंग मेरा खुल गया। और किया कंपनी में क्या है, जो क्लॉक स्प्रिंग रहता है उसमें एक लॉक दिया हुआ है। देखिए ऐसे लॉक रहेगा जब आप सेंटर में खोलेंगे तो देखिए, कॉलम शाफ्ट खोलने के लिए देखिए ये जो लाइन में वायरिंग हार्नेस रहता है, इसको साइड में रख देना है। और इसके बाद कॉलम शाफ्ट का 3 बोल्ट रहता है। नीचे नीचे यू जन का 12 नंबर का बोल्ट रहेगा। और कॉलम शाफ्ट दो ऊपर में 12 नंबर बोल्ट रहेगा और नीचे 14 नंबर बोल्ट रहेगा।
देखिए 14 नंबर बोल्ट देखिए ऐसे अंदर में मिलेगा आप लोगों को। देखिए रिमूव हो गया मेरा असेंबली कॉलम शाफ्ट। और ये मेरा पुराना वाला जो गाड़ी से हम लोगों ने निकाला था, ये पुराना वाला पूरा असेंबली कॉलम शाफ्ट है। और ये जो है ये हम लोग अभी चेंज करेंगे, जो नया कॉलम शाफ्ट आया है हम लोगों के पास, इसको अभी चेंज करेंगे। और लगाने के बाद हम लोग फिर से टेस्ट ड्राइव देंगे गाड़ी का, और उस नॉइज़ कर रहा है कि नहीं वो चेक करने के लिए। वो टेस्ट ड्राइव में जब जाएंगे आप लोगों को भी सुनाएंगे नॉइज़ मेरा जो नॉइज़ के लिए आया था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो चलिए इसको लगाते हैं पहले। ये असेंबली कॉलम शाफ्ट खोलना और लगाना बहुत आसान काम है। और ये लगाने का टाइम पूरा आप सेफ्टी का ध्यान रखते हुए इसको लगाए। ये असेंबली कॉलम शाफ्ट बहुत वेट रहता है इसमें। देखिए हम लोगों जो 14 नंबर बोल्ट और ऊपर में जो 12 नंबर बोल्ट रहता है उसको पहले टाइट करेंगे, और उसके बाद पूरा जो फिटिंग रहता है वो करेंगे। अभी हम लोग ये इस वायरिंग हार्नेस को फिटिंग करेंगे। देखिए सब सामान इंस्टॉल करने के बाद आपको फिर से एक बार पूरा लाइन को रीचेक करना है कहीं पर भी कुछ छूटा है कि नहीं। तो मेरा देखिए ये पूरा कंप्लीट हो गया है, मैंने रीचेक भी कर लिया। अभी मैं जाऊंगा टेस्ट ड्राइव करने के लिए। देखिए मेरा काम कंप्लीट हो गया, और अभी मैं टेस्ट ड्राइव पे निकला हूँ। अभी मैं चेक करूँगा कि मेरा प्रॉब्लम जो था मेरा वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो ये जो पूरा असेंबली कॉलम शाफ्ट मैंने चेंज कर दिया इस गाड़ी का। मैं देखिए अब मैं अभी टेस्ट ड्राइव पे हूँ, और देखिए मैं गाड़ी को टेस्ट ड्राइव कर रहा हूँ, और मेरा गाड़ी में कुछ पहले जो नॉइज़ था वो अभी नहीं कर रहा है। तो मेरा काम कंप्लीट हो गया है। तो इसी तरह का वीडियो में मेरा चैनल पे आप लोगों को मिलता रहेगा। अगर मेरा ये वीडियो देख के आप लोगों को अच्छा लगता है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। थैंक यू।